वहाँ घर छोटकी बिलारी में इनकी घर करना ना हो मुन्ना की। हाँ बताइए वो ना करता कब बताना चाहिए नहीं सांस लीजिए। सांस ली देखा तो पहला एक दिन चिल्लात रही, देखा था कितना कसल जाता नट बोल्ट लगाएगी। सांस लिए छोड़िए इसे सारा कमले सिंह कस है। सांस ली रमेश पकड़ के लली में लोग छोड़ लूज अंदर में नाम देख रही तू अपनी आंखें से देख रही लूज रखने ये बाबा साहब 100% में हो गया। 100% में हो गई ले रहा है हम चोरी ना आपसे करते हैं 100 में हो गया 100% सही है घुटना आपका 100% सही होगा। हाँ तो सही हो जाए तो ठीक है अब वो गोड़वा दोनों उठिया के एकदम गिरल वाली वो आप सही कह लेगी ने बस बस उड़ जाएगी पहला देखिए तब कि दोनों योग देखा सके देखिए अब हम दोनों घुटना परेशान हो गए जो दिन सेवत है एकदम जान लगा ये हटा हो जैसे मानो तो नया जन्म हो गया डॉक्टर भी जान लेंगे। अच्छा हाँ नया जन्म हो गया। शंकर को पूछा हम बताएं वीडियो में आए सांस ली हेलो ये डॉक्टर अच्छी नहीं है दवा के लिए यहाँ बताना जो भी आपका सही रहेगा उसको अब ये वीडियो हम पोस्ट करेंगे फेसबुक पे इंस्टाग्राम पे मुझे रखिए